अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने लगे हैं कीमा खड़े मसाले वाला। तो इसके लिए पहले मैं आपको बता दूं जो चीज़ें हमें चाहिए। ये है हाफ़ kg कीमा है, ये बारीक कटा हुआ प्याज और इसके साथ 4-5 जो है लहसुन के हैं। ये प्याज है, टमाटर, ये अदरक और मिर्चें, ये ऊपर से हम बाद में डालेंगे। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह। ये कीमा डाल दें डेगची में। इसमें ये जाएगा एक छोटा प्याज है बारीक कटा हुआ, और इसके साथ लहसुन वो भी बिल्कुल बारीक कटा हुआ, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। हाफ़ टी स्पून इसमें लेवल जाएगा नमक, और 1 कप पानी आप इसमें ऐड कर दें। चूल्हे को जला दें। ये हमने अब चूल्हा जला दिया है, इसको हम बॉयल होने के लिए रख देंगे। जब ये बॉयल हो जाएगा फिर हम अगले स्टेप शुरू करेंगे। चलें जी, दूसरा मरहला हम शुरू करते हैं कीमे का। देखिए हमने रख दी है, चूल्हा जला हुआ है। इसमें आधा कप ऑयल हम डाल देंगे, और ये लहसुन के साथ साबुत जीरा जाएगा इसमें। ये 3 प्याज है मीडियम साइज के, ये बारीक काटे हुए हैं लंबे रुख के, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। प्याज ज़्यादा हमने फ्राई नहीं करने, हल्के से बिल्कुल इसको फ्राई करना है। प्याज हमारा फ्राई हो गया। अब इसमें हम कीमा ऐड करेंगे। ये तो हम 3-4 मिनट के लिए फ्राई करेंगे। हो गया, इसको फ्राई करेंगे। कीमा फ्राई हो गया हमारा। अब इसमें हम टमाटर डाल देंगे। ये 4 टमाटर हैं तकरीबन, बड़े साइज से करेंगे। को हम फ्राई करेंगे। इसके साथ ही हम मसाले ऐड कर रहे हैं। ये नमक है 1/4 टीस्पून, और मिर्च, हल्दी 1/2 टीस्पून, ये पिसा धनिया, कुटी लाल मिर्च 1/4 टीस्पून, ये गरम मसाला और काली मिर्च हम बाद में ऐड करेंगे।
कीमा है जी, खड़ा मसाला, कीमा खड़ा मसाला, फ्राई कीमा खड़ा मसाला। थोड़ी देर के लिए हम ढक्कन दे देंगे ताकि टमाटर ज़रा गाढ़ी। इसको चेक करते हैं। टमाटर साफ कर लें। इसको हम फाइनल टच देते हैं। इसमें जाएगा गरम मसाला और काली मिर्च, ये सब्ज़ मिर्ची हैं 4 बड़े साइज़ की, ये इसमें डल जाएंगे। और ये अदरक 1 इंच का टुकड़ा बारीक कटा हुआ लंबे साइज़। और थोड़ा सा इसमें धनिया जाएगा। कीमा हमारा फ्राई हो गया जी। देखें खूबसूरत कलर इसके, हर चीज़ कीमे ने ऑयल छोड़ दिया। चूल्हा अब हम बंद कर देते हैं और इसको डिश आउट करते हैं। इसको हम डिश आउट करने लगे हैं। बिस्मिल्लाह।